रात के 9:30 बजे थे। दादी चूल्हे पर रोटियां सेंक रही थी, माँ रसोई में दाल देख रही थी और छोटा रवि होमवर्क कर रहा था। अचानक रसोई से धुआं उठने लगा। किसी ने ध्यान नहीं दिया। बस कुछ सेकंड में चूल्हे की लौ ने पर्दे को पकड़ लिया। आग धीरे धीरे पूरी रसोई में फैल गई। माँ ने पानी डाला, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। चारों तरफ धुआं ही धुआं था। रवि खांसते हुए चिल्लाया, माँ जल्दी बाहर चलो। दादी ने भगवान का नाम लिया और दरवाजे की ओर बढ़ी, पर उनके पैर जवाब दे गए। माँ ने रवि को गोद में उठाया और किसी तरह बाहर पहुंची, पर जब पलट कर देखा तो दादी अंदर ही रह गई थी। लपटें इतनी तेज थी कि कोई लौट नहीं सका। कुछ ही मिनटों में पूरा घर राख बन गया। दीवारों पर लगी तस्वीरें, रवि की कॉपी, माँ की साड़ी, सब खत्म।